सर हमारे पास में आए थे जिनको जिम करते वक्त थोड़ा सा पेन आया था और बॉडी में स्टिफनेस बहुत ज़्यादा है, जिसके लिए हम लोग कायरो किए हैं। आज दूसरा कायरो प्रैक्टिस कर रहे हैं, बीच में एक MFR किया हमने। होलिस्टिक मैनेजमेंट सर का कर रहे हैं और टुडे इज द थर्ड डे। रिलैक्स छोड़िएगा, बस और ढीला छोड़िए, ढीला छोड़िए, ढीला छोड़िए और ढीला छोड़िए। लंबी सांस पूरा छोड़ दिए और ढीला छोड़िए और ढीला छोड़िए। बॉडी को लूज रखिए, लूज लूज लूज। वॉकिंग में कोई दिक्कत नहीं, सब बढ़िया लग रहा है सर। अब थोड़ा सा फ्री हो रहा है बॉडी और कुछ नहीं। पहले से बेटर लग रहा है? हाँ, पहले से बेटर लग ठीक रहा है। है।